अस्सलाम गाइस, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू व्लॉग। गाइस मेरे टेस्ट वगैरह हो गए थे इसलिए मैं काफ़ी दिन व्लॉग नहीं डाला, लेकिन आज मैं दोबारा वापस आ चुका हूँ। डेली रूटीन में व्लॉग कर आया करेगी और मज़ेदार व्लॉग आया करेगी। स्किप करके बिल्कुल नहीं देखना है, सारा व्लॉग देखना। बड़े मज़ेदार व्लॉग्स रहेंगे। अब जी मेरे सामने आपके लिए एक सरप्राइज़, ठीक है। और ये चूज़े तो है ही है, हाँ जी, एक बच्चे भी है, हाँ जी। ये है जी सरप्राइज, ये चेक करें। डक जी हम लाए है, मेरा बड़ा भाई लाया सही बड़ा भाई। और साथ ये है गोल्डन पफ, और ये 5 देसी है कि गोल्डन पफ। अभी जी ब्लैक पफ वाइट पफ भी जल्द से जल्द आ जाएंगे। साथ ही बच्चे है, ठीक है। माशाल्लाह चेक करें कैसे भाग दौड़ रही है। और इनकी फीड जी ये होती है, आपने यही फीड डालना कर दी है वरना वो इनके गले में फंस जाएगी। और चूज़ों को जी मैं डालता हूँ फीड, वो ख़त्म हो चुकी है, ठीक है। और मेरे सामने जी एक और सरप्राइज़ है, आपने कभी नहीं गेस करके बताना। मैंने पोस्ट वगैरह लगा दिया, सारा कुछ वापस आ जाए जी। अब सारा आ गया है, ठीक है। ये मेरे लिए आपके लिए सरप्राइज़ है जी, आपके लिए सरप्राइज़ है। मेरे सामने है वो, ठीक है। बाकी मैं आपको अभी गोल्डन पफ पकड़ के दिखाता हूँ, बहुत अच्छे हैं गोल्डन पफ भी। और आपने कमेंट में गेस करके बताना है सरप्राइज़ क्या है। गोल्डन पफ जी पकड़ते हैं, ये देखें, ये नहीं पकड़े जाते अब जल्दी। और ये एक लेग का जोड़ा है, ये रे। नहीं ठीक है, ये जी आज वो है हाथ में नहीं आते, ठीक है। और आज के व्लॉग जी बस यही था। ये तो जी स्टार्टेड था, आगे से जी बहुत अच्छे अच्छे व्लॉग्स आएंगे, गैस करके जल्दी से बता देना है। ओके, आज के व्लॉग बस यहाँ तक ही था। आज के व्लॉग को करेगी अपनी एंड शेड की सफाई की थी, सफाई के लिए उठाया था, सफाई की थी और ये दाना पानी रखा ही थी, ठीक है। आज के व्लॉग बस यहाँ तक की था। आज के व्लॉग को करेगी अपनी एंड व्लॉग पसंद आया तो लाइक कर दिए, शेयर कर दिए, कमेंट कर दिए। मेरे बेटी बर्ड्स लवर के चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी कर दीजिएगा। मिलेगी इंशाल्लाह कल, अभी जैसे कीजिए। अल्लाह हाफिज़।